हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे जहाँ पर वॉल्यूम है। यहाँ से आपको चेक कर लेना है वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर वॉल्यूम कम रहेगा तो भी साउंड कम आता है। तो सबसे पहले आप इसे यहाँ से फुल कर देना। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अगर इस तरीके से भी सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में आना है, फिर आ जाना है नीचे। तो नीचे जैसे ही आएंगे तो सिस्टम सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखिए, इस ऑप्शन पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सेटिंग्स है रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी और आपके मोबाइल में फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो, डॉक्यूमेंट या फिर कॉन्टैक्ट नंबर कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो गाइस, आपको इस पर क्लिक करना है और लॉक स्क्रीन का जो पैटर्न या पासवर्ड उसे डालकर ओके कर देना है। फिर बैक आते हैं हम। आप चाहें तो इस सेटिंग्स को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग में आना है, सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। तो जैसे रीसेट लिखेंगे तो रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर आ जाएंगे, फिर यहाँ से आसानी से रीसेट कर सकते हैं। जैसे ही इतना कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर आप चाहें तो स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। जैसे ही इतना कर लेते हैं, फिर एक बार अपने वॉल्यूम को चेक कर लेना, अगर कम रहेगा तो फुल कर देना। फिर जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी और इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।